Hello, everybody. It's about a sad day. Another 30th September 2020. We had another 30th September 2010, 10 years ago, and we had a November 2019 when the Supreme Court verdict came. But it gives me a kind of a sad Peter Gupta, senior writer, professor, who especially with relation to December 6, 1992. Which for many of us and a vast number of Indians still remains a very, very black day for the Indian Constitution, actually bore witness to the happenings at Faizabad, Ayodhya. Ruchira, before I say much more, I just want to ask you this morning, when the verdict came, what were your memories of that day? The entire demolition was very, very planned, and I felt that the court had either not looked at the footage of that day or talked to the people who were eyewitnesses properly when it came up with this judgment saying that the demolition of the Babri Masjid was not intentional. I was on the roof with L.K. Advani, who was the leader of the entire demolition, and along with him were leaders like Uma Bharti and Pramod Mahajan and Sadhvi Ritambara, and they were all very intentionally asking the crowds to demolish the mosque, who then went on to demolish the mosque. I was literally on the roof with them when they were making these speeches saying, "Ek dhakka aur do, Babri Masjid tod do." Now, if that is not a deliberate remark to ask someone to destroy a mosque, what is? I also saw Advani tell two people, two young boys, who had climbed up on the second dome at about 11:45 to come down. And he said, "Because the mosque is going to be destroyed later, so they will get hurt, tell them to come down." So obviously, he knew there was a plan. There were journalists. There was a photographer called Praveen Jain who had actually seen a dress rehearsal of the mosque being demolished on December 5th. I was eyewitness to the comments of the top leaders of the BJP and RSS who were on the roof of a place called Ram Katha Kunj, which overlooked the mosque, from where they were giving speeches to the crowds, asking them to demolish the mosque. And I saw it with my own eyes. And when I went inside as a journalist, inside the mosque after the second dome had come down, I also saw that the crowd was very, very enthusiastic about demolishing the mosque, changing the idols inside the mosque. There was a man called B.L. Sharma who had a second set of idols because he wanted to replace what was in there with something he had to prove that there were ancient idols inside the mosque. And all kinds of things had been planned beforehand. He could not have been carrying a second set of idols if they had not planned it. Advani could not have been going. I was following Advani from 3rd of December 1992 till 6 December till we reached Ayodhya. At every rally, Advani ended the rally by asking all the crowd to pledge, "Kasam Ram ki khate hain, mandir wahi banayenge," which basically means, let us take a pledge in the name of Ram that we will build a temple on the same spot. And he did not say that we will use the same mosque to recreate it as a temple. He said, we will build a temple on the same spot. And then he would always say, ki hum bhajan kirtan gaane ke liye nahi ja rahe hain, which means that it was not going to be peaceful. We are not going there to sing bhajans and kirtans or hymns or prayers. So he was also telling the crowd that we are going to do it not peacefully. At a point when I was on the terrace with him, I heard him say on the mic that the CRPF, the Central Reserve Police Force, has been sent by the Delhi government to Ayodhya to stop the demolition of the mosque. Do not let them come. Put tires, put benches till the task is complete. So obviously they all knew, Advani knew, his followers knew, they were rejoicing on the terrace. Once the first dome came down, by the time the third dome came down, they were sharing sweets, they were hugging each other. I saw Vijay Raje Sindhya tell Murali Manohar Joshi that now my eyes can rest in peace. I saw them hugging each other. There was a member of parliament, a man, a journalist who later was rewarded to become a member of parliament for the BJP called Chandan Mitra. He was taking photographs with Sadhvi Ritambara along with another journalist called Shopun Das Gupta, who was again rewarded by the BJP regime to become the head of some cultural center in London. And both these people were taking photographs with Sadhvi Ritambara with the backdrop of the mosque coming down and houses, Muslim houses, you know, poor people tend to live around mosques, their houses being burnt. Advani was watching through his binoculars. I asked Advani, "What are you watching through these binoculars?"
And he said, oh, burning houses. And I said, who's burning these houses? And he says, oh, Muslims are burning them for compensation from the government. I said, I can't see anyone burning their own houses. I can see people in Saffron doing so. And he just went away from there without answering my question. Journalists who were eyewitness to this planned and deliberate act of vandalism, of destruction, were being beaten up. There was an Associated Press journalist called Peter Heinlein. He was bleeding when he came to the terrace to tell the BJP leaders to stop the attack on journalists. Mark Tully was locked up in a room from the BBC so that he could not bear witness, which he did bear witness to. They tried to kill me. I went inside the mosque after the second dome came down, and there were men who were inside the mosque who could obviously see that I had not a bit of saffron on me. I was in a loose shirt and jeans, and they started saying, let's kill her, she might be Muslim. And they tried to strangle me. One man even tried to molest me, or many hands were reaching out at me. Some were trying to molest me and some were trying to kill me at the same time. And how did you skip it? I remember this account for Business India, because we both of us were in Business India at the time, you in Delhi and me in Mumbai. I remember this absolutely chilling and graphic account of yours. How did you escape? Tell us, tell the viewers how you escaped finally. And how have you lived with these men? So, said that let's not kill her inside the mosque, inside the temple where Ram is born. Let's take her outside. There was a trench which had already been dug around the mosque to weaken its foundations. Of course, it was all planned. How could such a big trench be dug? That itself proves the logic of what the court is saying is wrong. And I was pulled out into that trench, and they were literally, one man pulled my shirt, my buttons broke, another man was trying to kill me. When somebody I had interviewed the day before came, and he was from Bihar, and he said, I know this lady, she's a journalist, and she's not Muslim, she's from, her name is Ruchira Gupta. And he said, I know her, please let her go. And he jumped in to pull me out. And he was hurt in the process, his leg was broken, but he took me back to the terrace where these leaders were. And I went to Advani and I said that, do you know that women and journalists are being attacked as the domes are being brought down off the Babri Masjid? And he said, forget what happened to you. This is a very historic day, celebrate. Eat something sweet. And he tried to give me some sugar to eat. And I said, I don't want your sugar, I want protection. And he refused to do that. He was just happily watching mosques coming down, the mosque coming down, houses being burned through the binoculars. And there was a mood of great celebration on the terrace. So for the court in Lucknow today to say that it was not deliberate and the mosque fell by itself, that's impossible. Today it must not be easy. And Tista, you know, Sadhvi Ritambara's slogan, Ek Dhakka Aur Do Babri Masjid Aur Do, what does it mean? And also Uma Bharti saying, telling all the men who were sitting in the crowd around the mosque, saying, are you men? She would tell them and they would say, yes. And then she would say, do you wear bangles? And they would say, no. Then she would say, come on, prove your masculinity, bring down the mosque. Now, is that not intentional? Ruchira, ye sab baat karne mein, I'm sure, aasan nahi hoga. Is tarah ki yaadash taazi karne mein, khas tar se is tarah is waqt ki hukumat ko dekhkar. आपको भय और डर नहीं लगता? मुझे हर मिनट भय लगता है, क्योंकि मैंने देखा है कि ये भाजपा आरएसएस की जो सरकार है वो बहुत ही भयानक है, और औरतों का बलात्कार आम हो गया है. अपने हाथरस जो यूपी में कल ही देखा है कि एक औरत का बलात्कार भी किया, उसकी जीभ भी काट दी, उसकी हड्डियां भी तोड़ दी, तो ये आम हो गया है. गोलियों से उड़ा देते हैं लोगों को, पत्रकारों को मार रहे हैं, स्टूडेंट्स और पत्रकारों को जेल में भी डाल रहे हैं. तो मुझे बहुत डर लगता है, पर मैं उस डर का सामना कर रही हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि हमारे देश के लिए हमें सच बोलना ज़रूरी है. क्योंकि अगर आज हम सच नहीं बोलेंगे तो हमारी देश की डेमोक्रेसी ख़त्म हो जाएगी. जो काम उन्होंने 25 साल पहले शुरू किया, बाबरी मस्जिद को तोड़कर मुसलमानों के मन में भय पैदा कर दिया और उनको सेकेंड क्लास सिटीजन बनाने की कोशिश की, और धीरे धीरे उन लोग फिर पत्रकारों के मुँह को बंद कर दिए, अपोजिशन को अब ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं, हर ऑपोजिशन के लोगों को उन लोग जान से मार रहे हैं, पीट रहे हैं यूपी और केरला में, तो यह आम बात है. और फिर उसके बाद जो है, अब उन लोग चाहते हैं कि हम लोग जो लोग गवाह थे
ये बात को हम लोग गवाही भी नहीं दें कि इन लोग किस तरह की हिंसा करते हैं। आप खुद गुजरात में थी, आपने देखा गुजरात में इन्होंने किस तरह हिंसा करी और किस तरह से लोगों के घर बर्बाद हो गए। तो उसी तरह से मैंने उत्तर प्रदेश में देखा है, मैंने बिहार में देखा है, मैंने गुजरात में देखा है। मैं उस समय मैसेकर के बाद, गुजरात मैसेकर के बाद मैं गुजरात गई थी और मैंने एक डॉक्यूमेंट्री बनाई थी सैफ्रन वॉरियर्स। तब मैं ऐसे ऐसे गांव में गई थी जहां पर सिर्फ विधवा थी और उन लोग बच गई थी क्योंकि उन लोग कुएं के अंदर कूद चुकी थी और उन लोग एक स्कूल में बंद थी एक कमरे में उसी सलवार कमीज में जिसमें उनके पतियों को मारा गया था और उन लोग कुछ कह नहीं पा रही थी। तो ये सब तो मैंने देखा है, घर जलाए हुए। अभी दिल्ली में मैंने देखा कि किस तरह की हिंसा की गई है बेकसूर लोगों की, जो लोग टायर बेचते थे उनकी दुकानों को जला दिया। मुझे फिर भी वापस थोड़ा सा फैजाबाद अयोध्या पर आना है क्योंकि आज हमारे बहुत सारे नौजवान पत्रकार है, कार्यकर्ता है जो थोड़ा बहुत जानते हैं उसके बारे में, अगर आप और हमारे जैसे चश्मदीद गवाह नहीं थे उस वक्त के, तो इसीलिए मैं वापस फैजाबाद अयोध्या की तरफ आपको आपके अटेंशन दौड़ कर, वो 6 दिसंबर के बाद जब आपने बार बार कोशिश की कि आप वो बयान दोहराए व्यवस्था के पास, कानून व्यवस्था के ढांचे के पास, इंस्टीट्यूशंस के पास, कोर्ट ने कभी आपको बुलाया क्या? ये लखनऊ वाली कोर्ट ने कभी आपको बुलाया क्या गवाही देने के लिए? लखनऊ वाली कोर्ट ने कभी मुझे गवाही के लिए नहीं बुलाया। मैं आपको थोड़ा एक तीसरा जी मैं थोड़ा पीछे जाऊंगी, 6 दिसंबर तक ही जाऊंगी कि उस दिन जो है मैं एक पत्रकार थी और पत्रकार होने के नाते मैं अडवाणी के पीछे पीछे जा रही थी जहाँ जहाँ वो रैली कर रहे थे और उन्हीं के साथ मैं अयोध्या पहुंची थी और मैं उन्हीं के साथ उस छत पे थी जहाँ से उन लोग भाषण दे रहे थे मस्जिद को तोड़ने के लिए। और जब पहले तो मुझे लगा कि मस्जिद कभी टूट ही नहीं सकती, इतना पुराना ढांचा है, इतने पत्थर का बना हुआ है, पर मैंने देखा कि मस्जिद के चारों तरफ जो है एक खड्डा बनाया हुआ था तो उसके ढांचे को इन लोगों ने कमज़ोर कर दिया था। साथ साथ में इनके बीच में बातें चल रही थी कि बम्बई से किसी को बुलाया है जो इस ढांचे को तोड़ेंगे और कर सेवकों की मदद करेंगे, जिसको इन लोग कर सेवक बोल रहे थे, जो इनके सारे गुंडे और बदमाश लोगों को इन्होंने इकट्ठा किया था मस्जिद को तोड़ने के लिए। और फिर मैंने देखा कि इनके बीच में जो खुशपुस भी चल रही थी, एक समय निश्चित था जब मस्जिद गिरने वाली थी वो भी इनको पता था और इन लोग कह रहे थे तब कोई आसपास नहीं रहे जिससे कि हमारे किसी लोगों को चोट नहीं लगे। और फिर एक के बाद एक इन लोग भाषण दे रहे थे मस्जिद को गिराने के लिए। तो ये सब इनका प्लान था और इनका यह भी प्लान था कि मस्जिद को गिराने के बाद इन लोग का जो फिर बाद में घर जलाएंगे, क्योंकि इन लोग चाहते थे कि एक तरह का मैसेज जाए समाज में कि इन लोग जो है हिंसा करेंगे और इस हिंसा को इन लोग सेलिब्रेट करेंगे और इससे उन लोग भय पैदा करना चाह रहे थे। तो वो मैंने देखा पूरा। और फिर दूसरा डोम गिरा मस्जिद का, तो मैं एक पत्रकार थी जिसको हम लोग की ट्रेनिंग थी कि आप ऑन द स्पॉट जाइए, आप कभी सेकेंडरी सोर्स पे पर डिपेंड मत करिए। तो मैंने ये निश्चय किया कि मैं मस्जिद के अंदर जाके देखूंगी कि कौन लोग हैं, कौन तोड़ रहा है, कौन क्या कर रहा है। तो मैं जिस छत पे थी जहाँ अडवाणी थे और प्रमोद महाजन थे और मुरली मनोहर जोशी थे, उमा भारती, साध्वी रितंबरा, कल्याण सिंह के तरह के सारे फॉलोअर्स थे, मैं सोची कि मैं जाऊँगी उनको छोड़ के। तो मैं बस अपना शर्ट, सिर पर एक रुमाल, थोड़ी गर्मी थी, लेके मस्जिद के अंदर गई। तो मस्जिद के अंदर सिर्फ आदमी थे और सब जो थे एकदम, कोई ऑरेंज रंग का स्काफ पहना था, कोई के ऑरेंज रंग का बैच था और बड़े बहुत ही एकदम दबंग टाइप के लोग थे, चिल्ला रहे थे और काफ़ी जोर जोर से बोल रहे थे। तो मैं धीरे से उनके बीच बीच से अंदर जाने की कोशिश कर रही थी और जब मैं अंदर पहुंची तो क्योंकि मेरे सिर पर रुमाल था और क्योंकि मैं लड़की थी और क्योंकि मैं एक जीन्स और शर्ट पहनी थी, तो वो समझ गए कि मैं बिल्कुल बीजेपी RSS से नहीं हूँ। तो उन्होंने कहा कि मुसलमान लड़की, बाबर की औलाद, इसको मार दो जान से। तो सडनली मैंने देखा कि मेरे शरीर पर अलग अलग तरफ से हाथ आने लग गए, कुछ लोग मेरा गला घोटने की कोशिश कर रहे थे और साथ साथ इतने इन लोग गिरे हुए लोग हैं कि साथ साथ मुझे सेक्सुअली मोलेस्ट भी करने की कोशिश कर रहे थे, तो मेरे शरीर के साथ भी छेड़खानी करने की कोशिश कर रहे थे। और मैं एक साथ ये सब एहसास कर रही थी और मैं कुछ बोलने की कोशिश कर रही थी कि मैं मुसलमान नहीं हूँ, मेरा नाम रुचिरा गुप्ता है, पर जब आपका गला घोटा जाता है आप कुछ कह नहीं पाती हैं। तो मैं बोल नहीं पाई पूरी तरह से, पर उनको दिख रहा था कि मैं पत्रकार थी, ये बड़ा ऑब्वियस था।
पर तभी जो है किसी ने कहा यहाँ नहीं मारते, ये पवित्र स्थान है, चलो बाहर लेके जाते हैं। तो एक खड्डा था बाहर, उन्होंने बनाया हुआ था मस्जिद को तोड़ने के लिए, तो उस खड्डे में मुझे ले गए, मेरा शर्ट टूट गया बटन, और शायद मेरा बलात्कार हो ही जाता और आज मैं आपके सामने यह बात नहीं कर सकती थी अगर आज के यूपी में और आदित्यनाथ की सरकार के सामने अगर आज ऐसा हादसा होता तो। पर उस दिन जो है एक आदमी जिसको मैंने इंटरव्यू किया था वहाँ से जा रहा था, वो मुझे पहचान लिया, वो मेरे गांव के आसपास का है, और उसने कहा कि मैं बिहार से हूँ, मैं इस महिला को जानता हूँ और इन्होंने मुझे कल इंटरव्यू किया। वो अंदर कूद पड़ा, वो मुझे खींच के किसी तरह वो मुझे बाहर निकाला, उसके पाँव को भी उन्होंने तोड़ दिया। बहुत ही क्रूर किस्म के लोग थे वहाँ पर, गुंडे तरह के, और वो मुझे बोला आप कहाँ जाना चाहती हैं, तो मैंने कहा उसी छत पर जहाँ सारे नेतागण हैं। तो मैं उसी छत पर गई, वहाँ अडवाणी खड़े थे, मैं अडवाणी के पास गई और बोली कि देखिए उन लोग औरतों को और पत्रकारों को अटैक कर रहे हैं और आप इसको रोकिए। तो अडवाणी ने मुझे कहा कि बड़ा ऐतिहासिक दिन है, तुम अपने साथ जो हुआ है उसको भूल जाओ और तुम चीनी खाओ, मैंने आपको पहले बताया। मैंने चीनी वीनी तो नहीं खाई, पर मैं तब नोट्स लेने लगी छत पर, और मैंने देखा कि सब बड़े खुश थे, सब एक दूसरे से गला मिला रहे थे, कोई कह रहा था ये मेरा तीर्थ एक पूरा हो गया है, कोई कह रहा था अब मैं अच्छे से शांति से मर सकती हूँ, उमा भारती और साध्वी चिदंबरा के साथ चंदन मित्रा और स्वपन दास गुप्ता फोटो खिंचवा रहे थे, और जर्नलिस्टों की हमें खबर आ रही थी कि कोई को पीटा जा रहा है, कोई खून से लथपथ आ रहा था छत पर, पीटा हाइनलाइन, और मेरे को पता चल रहा था। तो ये सब मैंने देखा और मैंने अडवाणी को कहा कि मुझे अब जाने दीजिए यहाँ से, मुझे लखनऊ पहुँचना है और सारी गाड़ियाँ जल रही हैं, छोटी छोटी झुग्गियाँ झोपड़ियाँ मतलब शहर पे भी हमला हुआ दिख रहा था धुआं, एकदम काला धुआं आकाश में। और तो अडवाणी ने कुछ नहीं किया, वो वहाँ से चले गए, और फिर हम लोगों ने ही अपने बीच में कुछ जर्नलिस्टों ने डिसाइड किया कि हम एक गाड़ी तक पहुँचने की कोशिश करेंगे जलती गाड़ियों के बीच में से, और अगर कोई पूछेगा तो एक जर्नलिस्ट कहेगा जय श्री राम और मैं लेट जाऊंगी पीछे और कहूंगी कि मैं बहुत बीमार हूँ। तो इस तरह से हम प्लान बना के वहाँ से निकले, और एक पुलिस अफसर थी, महिला पुलिस अफसर अंजू गुप्ता, उन्होंने शायद हमारी जान बचाई, क्योंकि जब हम जा रहे थे तो हमें समझ में नहीं आ रहा था कहाँ जाएं, इतने दबंग लोग और सब मारपीट पे एकदम तुले हुए थे, जोश में थे हिंसा के लिए। तो उसने कहा इधर से मत जाओ, इधर से जाओ, थोड़ी बहुत मदद की तो हम गाड़ी तक पहुँचे, और फिर धीरे धीरे रुकते रुकते यही प्लान हम बार बार करते करते लखनऊ पहुँचे, और लखनऊ से फिर दिल्ली पहुँचे। तो जब मैं दिल्ली पहुँची तीस्ता जी, तब मैंने सोच लिया था कि मैं जो है और जर्नलिस्टों से बात करूँगी और हम लोग कहेंगे कि कैसे आज एक हिंदुस्तान में एक कानून, तो एक जिम्मेदार पॉलिटिकल पार्टी ने कानून को तोड़ा है, देश के कानून को तोड़ा है, और साथ संविधान नष्ट किया, और कितने सारे कानून तोड़े, और हमारे साथ तो अटेम्प्ट टू मर्डर ही हुआ था एक औरत के साथ, और मैं तब 20-25 साल की थी। तो मैंने कहा, मैंने सोचा हम सब जर्नलिस्ट मिलके ये बात बताएंगे, और हम प्रेस क्लब के बाहर रात को इकट्ठे होने, हम सब इकट्ठा हुए, उसमें पाब्लो बार्थोलोमियो भी थे और बहुत सारे जर्नलिस्ट थे, और तो कोई दूरदर्शन की पत्रकार थी वहाँ पर, उन्होंने ऐसे ही मेरे आगे एक माइक कर दिया। तो मैंने उस समय, बहुत सारे चैनल नहीं थे, तो मैंने माइक पे कहा कि वो लोग तो सब राक्षस थे, देवर मॉन्स्टर्स एंड देवर साइकोपैथ्स, और उन लोग ने मेरे को गला घोट के मारने की कोशिश की थी, और साथ साथ में मुझे सेक्सुअली असॉल्ट भी कर रहे थे। और तो वो जो है वायरल हो गया, उस समय सब लोग दूरदर्शन देखते ही थे, और उसके बाद जो है उनके जो गुंडे थे उनको किसी तरह पता चल गया मैं कहाँ रहती थी, और मेरे घर के बाहर आके खड़े हो जाते थे, और मेरी ऑफिस के बाहर आके खड़े हो जाते थे, वही बिजनेस इंडिया का दफ्तर जो कनॉट प्लेस में था, और वहाँ मेरा पीछा करते थे और गलत छलत बात करते थे, गालियाँ देते थे, डराते थे। एक बार मेरी गाड़ी को पूरा स्क्रैच कर दिया था, एक बार किसी ने फक यू लिख के मेरी गाड़ी पे मेरा आर्टिकल ही लिख दिया था, और फ़ोन करते थे लैंडलाइन पे उस समय, और लंबी लंबी सांस लेते थे, गाली देते थे, बहुत भद्दी गालियाँ देते थे। तो इस तरह से उन्होंने मुझे डराने की कोशिश की कि मैं और कुछ नहीं बोलूँ, पर मैंने तय कर लिया था कि पहले मैं प्रेस काउंसिल में जाऊँगी क्योंकि मैं जर्नलिस्ट हूँ, और फिर मैं बाहरी ट्राइब्यूनल उस समय बैठा था उसमें जाऊंगी।
तो मैं बाहरी ट्राइब्यूनल में भी मैंने गवाही दी, प्रेस काउंसिल में भी दी, और फिर उसके बाद लिबरहांस कमीशन पार्लियामेंट ने नियुक्त किया था, लिबरहांस कमीशन ऑफ इंक्वायरी. तो जहाँ जहाँ मुझे पता चला मैंने जाके गवाही दी, और इतना बुरा व्यवहार मेरे साथ हुआ उस समय कोर्ट में. बाहरी ट्राइब्यूनल वाले ने तो ये भी नहीं देखा कि मैंने 6 दिसंबर की गवाही दी है. उन्होंने अपने जजमेंट में लिखा है कि रुचिरा गुप्ता की 5 दिसंबर की गवाही को मैं सुनता भी नहीं हूँ, मैं नहीं मानता हूँ. पर मैंने 5 दिसंबर की गवाही नहीं दी थी, मैंने 6 दिसंबर की गवाही दी थी. तो एक जज तो ये निकला. दूसरा जज था लिबरहांस, जिसको मैं बताती थी कि मुझे इन लोग इतना डरा रहे हैं, थ्रेटन कर रहे हैं, धमका रहे हैं, मुझे डर लग रहा है. तो वो कहता था कि सिस्टर आपके साथ कुछ नहीं होगा, अगर कुछ होगा तो मैं आपको बचाऊंगा. पर जब मैं गई वहाँ पर लिबरहांस कमीशन में गवाही देने, तो बीजेपी, आरएसएस, विश्व हिंदू परिषद, बजरंग दल, ऐसे इनके बहुत सारे फ्रंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, और ये सब के लॉयर्स थे, और सारे के सारे बोले हमको क्रॉस एग्जामिन करना है रुचिरा गुप्ता को. और फिर हफ्तों हफ्तों तक, घंटों घंटों तक मुझे उन्होंने क्रॉस एग्जामिन किया, और खड़ी रहती थी मैं, पानी तक पीने को कोई नहीं पूछता था. और पहली बार मैंने इस तरह से गवाही दी थी, तो आप समझ सकती हैं कि हमें गवाही देने की भी कोई प्रैक्टिस नहीं थी. और उठपटांग सवाल, जैसे कि आप अपनी बात भूल जाएं. अगर आपके साथ ऐसा हुआ तो अच्छी घर की लड़कियां जो हैं इस तरह की बात नहीं करती हैं. तो मैंने कहा पर गलती तो मेरी नहीं थी. गलती तो जो करता है, जो बदमाशी करता है, उसकी गलती होती है, विक्टिम की गलती नहीं होती है. फिर उन्होंने कहा कि आपके गले में तो कोई मार्क नहीं दिख रहा है, आप क्या झूठ बोल रही हैं, आप कोई अभिनेत्री हैं. तो मैंने कहा नहीं, मैं पत्रकार हूँ, और जो मैंने देखा है, मैंने नोट्स भी बनाए हैं, ये मेरे नोट्स हैं, आप देख लीजिए. फिर ये सब कहने लगे कि आप क्या भगवान में विश्वास करती हैं आप. हाँ, इस तरह के सवाल कि आप भगवान में विश्वास करती हैं, क्योंकि ये भगवान का मुद्दा बनाने की कोशिश की. पर ये भगवान का मुद्दा नहीं था, ये मुद्दा था एक इमारत को तोड़ने का, जो हिंदुस्तान की सांस्कृतिक एक इमारत थी, पुरानी, 500 साल पुरानी, जिसको उन्होंने तोड़ा है, और आर्कियोलॉजिकल सर्वे के कानून को भी उल्लंघन किया है. नहीं, और दूसरी बात है कि कौन सा धर्म मजहब नफरत और हिंसा से मजबूत होता है, ये भी एक बहुत गहरा सवाल है. बिल्कुल. तो मैंने यही कहा उनको कि हाँ, मैं भगवद गीता में विश्वास करती हूँ, जिसमें कृष्ण ने अर्जुन को कहा था कि यू मस्ट बैटल अगेंस्ट ऑल ईविल, कि आपको सब गलत चीजों का सामना करना चाहिए. यही मैंने उनको कहा कि मैं एक गांधीवादी घर से हूँ, और मेरे पिताजी भी गांधीवादी हैं, वो धोती कुर्ता पहनते हैं आज तक, वो स्वतंत्रता आंदोलन में एक महीना पुनिया जेल भी गए हैं, और मैं जो हूँ, हमने यही सीखा है गांधी से कि सच ही जो है सत्यमेव जयते, और सत्य की ही जीत होती है. तो मैंने यही कहा कि मैं सच बोलने के लिए आई हूँ, मेरा कोई एजेंडा नहीं है, और मैं एक पत्रकार हूँ, जो मैंने देखा है उसको मैं कह रही हूँ, और आप ये बात मानिए. पर उन लोग बार बार पूछते थे, आपका शर्ट टूट गया, आपका, आप कहती हैं आपका बटन टूट गया, ऐसे अवस्था में आप इतनी बड़ी नेता के सामने कैसे गई? तो ऐसे बड़े नेता के पास इसलिए गई कि मुझे लगा बड़ा नेता रोकेगा जो हो रहा है, पर बड़ा नेता रोका नहीं, वह थे अडवाणी. तो इस तरह से उन लोग बहुत उठपटांग सवाल किए. पर मैंने फिर देखा, उस समय मेरे पास भाषा भी नहीं थी. कई बार जब मैं बाहर जाती थी, लोग मुझे घेर लेते थे, मुझे तंग करते थे, बोलते थे आप झूठी हैं, आप अभिनेत्री हैं. उस समय मुझे समझ में नहीं आ रहा था मेरे साथ क्या हो रहा है, पर जो है मैंने स्टैंड किया सच का, और फिर बाद में सीखती गई. और फिर मुझे समझ में आया कि औरतों को हर समय जब औरत एक गवाही देती है तो औरत को कहा जाता है तुम झूठी हो, तुम बदचलन हो, गलती तुम्हारी है, तुमने ही कुछ किया होगा. तो उस दिन जो कोर्ट में भी बीजेपी के वकील और बजरंग दल के दर के वकील ऐसा ही कर रहे थे मेरे साथ. तो एक सवाल बहुत अहम है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दैट रुचिरा इज रेजिंग, कि हाउ कैन द फैक्ट दैट शी वाज डायरेक्टली एन आई विटनेस टू दिस एंटायर गोरी एंड ग्रूसम एपिसोड ऑन डिसंबर 6, 1992, एंड येट द सीबीआई कोर्ट which was hearing the quick case of quote-unquote criminal conspiracy, which of course has now been turned down, did not see fit to call her and witnesses like her to hear their evidence. I mean, there's surely a big flaw in the entire process of justice. Ruchira, thoda sa hatke hum baat karenge ki kitne saal ho gaye ye sab hokar. Aapne khud kaha 25 saal, 26 saal ho gaye, 27 saal ho gaye. And
2014 में ये सरकार बनती है जो डायरेक्टली ये आइडियोलॉजी से जुड़ी हुई है. इसके बीच में 99 और 2004 के बाद पहले हमको माइनॉरिटी सरकार एनडीए की आई थी, मगर बीच में तो बहुत लंबा वक्त था ना हिंदुस्तान के इंस्टीट्यूशंस को, भारत के इंस्टीट्यूशंस के पास, जो इंसाफ दिला सकते थे, वो क्यों नहीं हुआ? मुझे लगता है कि हमारे देश में जो है एक तरह का भय पैदा हो गया था डेफिनेटली, क्योंकि जो दंगे हुए और जिस तरह से मुसलमानों को मारा उससे एक भय पैदा हो गया था. दूसरा है कि जो 6 दिसंबर 1992 हिंदुस्तान के इतिहास में बहुत बहुत ही अहम दिन है, क्योंकि उस दिन से जो है फारसीवाद की एक ओपन जिस खुल्लम शुरुआत हम देखना शुरू करते हैं, क्योंकि उन लोग अपना डिक्लेयर कर देते हैं कि हम जो है एक आर्यव्रत का की स्थापना करेंगे, जिसमें जो है एक हायरार्की जो है जिसको हम इस्टैब्लिश करेंगे, जिसमें ब्राह्मणवादी संस्कृति जो है सबसे ऊपर होगी, उसके बाद जो है और जिस जिस तरह से हायरार्की जाति प्रथा चलती है उसी को इस्टैब्लिश करेंगे, और मुसलमान को तो हम हिंदुस्तान का नागरिक भी नहीं मानेंगे, और वो होना शुरू हुआ था. और उसमें कई लोग जो थे सोच रहे थे हम उलझना नहीं चाहते इसलिए वो कुछ नहीं किए, कई लोग सोचते थे कि हम शायद वोट हार जाएंगे क्योंकि हिंदू मेजॉरिटी वोट होगा तो हमको वोट नहीं मिलेगा तो हम चुप रहते हैं, हम इसका सामना नहीं करते हैं. उत्तर प्रदेश में भी सरकारें गैर बीजेपी सरकारें काफी बार बनी, उत्तर प्रदेश में भी. बिल्कुल बिल्कुल. और कई लोगों को ये भी लगता था कि अगर हम इस बारे में बात नहीं करेंगे तो शायद ये चीज खत्म हो जाएगी और हम बात को आगे क्यों बढ़ाते हैं. किसी ने नहीं सोचा था कि बीजेपी के पीछे तो आखिर में आरएसएस है. आरएसएस 1929 जब से हिटलर और मुसोलिनी अपने देश में प्रधानमंत्री बने थे तब से उन लोग एक दूसरे के संपर्क में थे, एक दूसरे को चिट्ठियां लिख रहे थे, और तब से उन्होंने ये ठाना था कि हिंदुस्तान में भी एक फासीवाद सरकार लाएंगे जहां पर एक आर्य पुत्र जो है जो सबसे ऊपर ही रहेगा और उसके बाद सब जो है उसके बाद नीचे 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 होते जाएंगे. और ये किसी ने इसको सीरियसली नहीं लिया था और सोचे कि ऐसा हो नहीं सकता है. मुझे सब लोग बोलते थे हिंदुस्तान में ऐसा नहीं होगा, पर आज हिंदुस्तान में हमें दिख रहा है कि हो गया. और इसमें धीरे धीरे उन्होंने वो नींव को मजबूत करते गए. तो पहले उन लोगों ने बाबरी मस्जिद से शुरू किया कि हम यहाँ मंदिर बनाएंगे, लोगों के मन में यही डाल दिया कि राम यहीं पैदा हुए हैं. मेरा एक अडवाणी के साथ एनडीटीवी पर एक बहस भी हुई थी जिसमें मैंने अडवाणी से पूछा था कि क्या आप मिडवाइफ थे जब राम पैदा हुए थे, कि आपको पता है कि राम यहीं जन्मे थे, क्योंकि राम तो कहीं भी जन्म सकते हैं, वो तो कण कण माने लोग कहते हैं कण कण में है और मंदिर जो है राम मंदिर. हाँ, और अयोध्या में ही 200-300 राम मंदिर हैं, आप छोड़ दीजिए और कहीं. और अयोध्या का नाम भी जो है अयोध्या, माने ऐसा शहर जहाँ पर अब शांति होगी, और उसी को लेकर उन लोगों ने ये किया. और अगर आप वीर सावरकर की किताब पढ़ें या हेडगेवार की किताबों को पढ़ें तो आपको ये भी पता चल जाएगा कि इन लोग भी धर्म में विश्वास नहीं करते हैं, इन लोग रेस में विश्वास करते हैं, जाति प्रथा में विश्वास करते हैं. धर्म को तो इन लोग इस्तेमाल कर रहे हैं एक ऐसे देश को बनाने में जैसे जर्मनी था हिटलर के नीचे, तानाशाही को स्थापित करने के लिए. तो उसके बाद उन लोगों ने शुरुआत की, कैंपेन चलाया, लोगों को डराया धमकाया कुछ भी किया, और फिर जो है कांग्रेस को ख़त्म करने के लिए उन लोगों ने, आपको तो पता ही है कि कहने करप्शन को एक मुद्दा बनाया, अन्ना हजारे को सामने रखा. और ये भी हम नहीं भूल सकते रुचिरा की ताले खोलने में कांग्रेस का भी हाथ था, ये हम भूल नहीं सकते. जब शिलान्यास पहली बार हुई तो प्रोसेस में हमने देखा है कि अपने आप को मतलब हमें और आपको पता है कि दोनों पार्टियां में फर्क है, मगर फिर भी जब आप इस तरह की ताकतों को जोर देते हैं मॉरल इक्विवेलेंस करने का, एक तरफ से हिंदू कम्युनलिज्म दूसरी तरफ से शाह बानो जजमेंट, तो फिर इस तरह की ताकतों को फिर मेजोरिटी हावी होनी है, हावी होनी है. मतलब दैट्स द लॉजिकल एक्सटेंशन ऑफ दैट आर्ग्यूमेंट. आप सेक्युलर धर्म निरपेक्षता को आप डीपन नहीं करते, आप सद्भाव को डीपन करने की बातें नहीं करते, मगर आप सोचते हैं कि इसी तरह आप पॉलिटिक्स को मैनेज कर देंगे कि दोनों तबकों को खतरा, हालांकि मेजोरिटी तो हावी है. वन, आई नो योर टाइम इज रनिंग आउट एंड यू गॉट अदर कमिटमेंट्स टुडे, मेनी पीपल वांट टू टॉक टू यू एंड दे मस्ट टॉक टू यू. आई हैव वन लास्ट क्वेश्चन रुचिरा, व्हिच आई'd लाइक टू पुट इन इंग्लिश. व्हाट काइंड ऑफ मैसेज डज दिस सेंड टू द इंडियन मुस्लिम कम्युनिटी, बिकॉज दैट इज अ चिलिंग क्वेश्चन आई लिव विद एवरी डे, एंड नॉट जस्ट द इंडियन मुस्लिम कम्युनिटी बट मेनी अदर माइनॉरिटीज दैट वी हैव, but particularly Indian Muslims.
It's a sad question, but it's a question we have to raise and we have to say something about. Yes, Indian Muslims always believed very strongly in Indian democracy. Yeah. They never believed in Pakistan. They used to laugh at their Muslim friends and people they knew at Pakistan, saying, look at India, we are democratic, you know, we have freedom. They dressed freely, they spoke freely. They were the most modern forward-thinking people. They are the most modern forward-thinking Muslims in the world, progressive, doctors, lawyers, they have contributed to the building of modern Indian nation yeah. in so many ways. And for them to be told that you are second-class citizens in the very country that you were born because of and by the courts as well, and by the courts as well, not just by the political courts, yeah. by the political parties as well, by the political mandate as well, by the police as well, which is happily killing either Muslim young men and women or destroying their businesses. It is chilling message. It is a chilling message that you are second-class citizens. And as you remember, in December, they also decided to make it legal through the Citizenship Amendment Act, you know, where they were creating a register of citizens. And they said that you have to prove your citizenship by getting us documents which go back 3-4 generations. Hindus, Muslims, Sikhs, Isais, which of us have documents of our forefathers going back 4 generations, 5 generations? Nobody. There are people still being born in India who don't register births. So, you know, this whole thing to drive Muslims into becoming second-class citizens is one part of a very fearful message, which is also that we will take away your properties. And they are trying to seduce Dalits all over India. And I've been traveling in India for the last 1 year, attending all the rallies and protests against the NRC and the Citizenship Amendment Act. And I'm right now in Bihar. And in all these places, they've been lying to Dalits, telling them that, you know, once Muslims are displaced from their property, you will get the property. Nobody is going to get the property except an RSS worker or an RSS affiliate, you know, and this Dalits should understand because they are being fooled. Dalits will always be at the bottom of the hierarchy in the place they are creating called Aryavart. And people must understand that history teaches us this. In Hitler's Germany, initially Jews said, oh, they're doing this to the Polish Jews. They will not do this to the German Jews. They did do it to the German Jews. And also we must remember that the first 10,000 people who were put into Auschwitz and the other concentration camps in Germany were feminists, were intellectuals, were communists, were socialists. Socialists, yeah. Yeah. These were the first 10,000 people in Auschwitz. And who did the fascists take advantage of? They decided to increase the gap between the socialists and communists so that they could build their own party. And that's what they walked into. And again, the fascists in our country, the Hindutva fascists. And Savarkar very clearly says that Hindutva is not a religion. It is a militant ideology. He says he's an atheist. And he again, they are trying to create a gap between the socialists and the communists so that the fascists can rule. Ruchira, a big, big salute to your courage and your conviction that allows you so many years later, two decades and a half later, to bear witness with such clarity and such precision. It must be causing you pain every time, but you're doing it. You're doing it courageously. Thank you so, so much for this conversation, and we'll keep talking soon. Thank you. Thank you, Teesta. And let's not forget, October 2nd is just 2 days later. Yeah. So 30th also is a very rotten day. It's also January 30th was also January 30th, the day Gandhiji was assassinated by a BJP RSS Jansang worker. But Gandhiji was also born in this very land, which is October 2nd. So let us hold on to that thought. Thank you. Thank you so much, Ruchira.